तो हाय गाइज, वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो। तो दोस्तों ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। गाइज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि कैसे आप 2023 में Redmi Note 9 Pro चाहे Redmi 9 चाहे Redmi 9A चाहे Redmi 9i का आवाज़ को बढ़ा सकते हैं। गाइज मैं आपको इस वीडियो में 3 ऐसे सेटिंग बताऊँगा, तो यदि आप इनमें से कोई भी फ़ोन यूज करते तो आपको इस वीडियो को कंप्लीट देखना है। वह तीनों सेटिंग करने के बाद आपका मोबाइल का आवाज़ बहुत ही तेज़ हो जाएगा। आपका स्पीकर फटा होगा या आपका आवाज़ स्लो आ रहा होगा, बस आपको वह तीनों सेटिंग करना है। उसके बाद आपका स्लो आवाज़ हमेशा के लिए फास्ट हो जाएगा। तो यदि आप अपने मोबाइल की आवाज़ को बढ़ाना चाहते तो आपको इस वीडियो को पूरा देखना है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो चलिए गाइस मैं आपको बताता हूँ उस सेटिंग को आपको कैसे इनेबल करना है। देन इसके लिए आपको आना अपने फ़ोन के सेटिंग में आने के बाद इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। लास्ट वाला सेटिंग मोस्ट इंपॉर्टेंट सेटिंग है गाइस, तो उसे आपको जरूर देखना है। तो यहाँ पर आपको सबसे ऊपर सर्च में लिखना है मोनो ऑडियो। तो चलिए मोनो ऑडियो लिख देते हैं। बगल में स्क्रीन पर आप देख सकते हैं मोनो ऑडियो कैसे लिखा जाता है। उसके बाद आपको मोनो ऑडियो पर क्लिक कर देना है। देन इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ के मोनो ऑडियो का एक ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा। ये आपके मोबाइल का आवाज़ को बढ़ाने के लिए दिया होता है, लेकिन लोगों को पता नहीं होता। तो यदि आपको अपने मोबाइल का आवाज़ को बढ़ाना है तो आपको इसे इनेबल करना है। इसको इनेबल करने से आपका आवाज़ बहुत ज़्यादा तेज़ हो जाएगा, 10 गुना बढ़ जाएगा। तो इसे आपको डेफिनेटली ऑन कर देना है। तो फर्स्ट सेटिंग आपको कंप्लीट कर देना है। उसके बाद अब आपको बैक आना है। अब चलिए मैं आपको दूसरा सेटिंग बताता हूँ। इसके लिए आपको आना अपने फ़ोन के साउंड एंड वाइब्रेशन में। तो चलिए साउंड एंड वाइब्रेशन में आ जाते हैं। गाइस साउंड एंड वाइब्रेशन में आने के बाद आपको यहाँ पर मीडिया को फुल कर लेना है। यहाँ पर मीडिया कम होता है, इससे आपका आवाज़ बहुत स्लो आने लगता है। और यहाँ पर रिंगटोन, नोटिफिकेशन, अलार्म सभी को आपको फुल कर देना है। इससे आपका आवाज़ बहुत ज़्यादा तेज़ हो जाएगा। तो इसे भी आपको डेफिनेट सभी को फुल कर देना है। मीडिया, रिंगटोन, नोटिफिकेशन, अलार्म, तो इन चारों को आपको फुल कर देना है। इससे भी आपका आवाज़ तेज़ हो जाएगा। अब लास्ट वाला सेटिंग बता देता हूँ, मोस्ट इंपॉर्टेंट सेटिंग है। उससे पहले मैं आपको बता देता हूँ, यदि आप अपने मोबाइल के स्पीकर को एक बार अच्छे से क्लीन कर लेंगे तो जो भी डस्ट वगैरह होगा हट जाएगा। इससे भी आपका आवाज़ तेज़ हो जाएगा। अब आपको ऊपर सर्च में लिखना है डेवलपर ऑप्शन। तो चलिए डेवलपर ऑप्शन लिख देते हैं। डेवलपर ऑप्शन कैसे लिखा जाता है बगल में स्क्रीन पर आप देख सकते हैं। देन यहाँ पर डेवलपर ऑप्शन पर क्लिक करना है। डेवलपर ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। आपको डेवलपर ऑप्शन को इनेबल कर लेना है। अब आपको स्लाइड करके थोड़ा सा नीचे आना है। चलिए थोड़ा सा नीचे आना, ज़्यादा नहीं, मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं इनेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम का एक ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा। इसको ऑन कर देंगे तो आपका आवाज़ बहुत ज़्यादा तेज़ हो जाएगा। 100% आपका आवाज़ का प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। आपका स्पीकर फटा हो चाहे आपका आवाज़ स्लो आ रहा होगा, बस आपको इनेबल कर देंगे, इसको ऑन कर देंगे तो आपका आवाज़ बहुत तेज़ हो जाएगा। आपके फ़ोन में या तो इनेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम लिखा होगा चाहे डिसेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम, या दोनों में से कोई एक लिखा होगा। बस आपको इसे ऑन कर देना है। उसके बाद आपका आवाज़ बहुत ज़्यादा तेज़ हो जाएगा। 100% आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो गाइस यदि आप Redmi Note 9 Pro चाहे Redmi 9 चाहे Redmi 9i चाहे Redmi 9 का फ़ोन यूज करते हैं और अपने मोबाइल को फास्ट चार्ज करना चाहते हैं, तो मैंने इन टॉपिक पर वीडियो बना, आई कार्ड एंड स्क्रीन पर दे दूंगा, जाकर देख सकते हैं। तो गाइस ऐसे ही साइंस एंड टेक्नोलॉजी वीडियो के मेरे चैनल को लाइक से सब्सक्राइब जरूर करेगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।